Hi there guys, once again welcome back on my YouTube channel. This is RJ Kehkashan और इस चैनल पे मैं आप लोगों को खुशामदीद कहूँगी, वेलकम कहूँगी. इफ़ यू आर न्यू देन वेलकम, और अगर आप ओल्ड सब्सक्राइबर हैं देन वेलकम बैक ऑन माय यूट्यूब चैनल. एंड आई एम अपलोडिंग माय लाइफ अपडेट्स ऑन दिस चैनल एंड दिस इज़ कॉल्ड RJ एंड रॉकस्टार निकाल जावियार. एंड इसके अलावा मैं आप लोगों को बताती चलूँ कि यू कैन कैच मी एवरी फ्राइडे ऑन FM 101 11 to 1 in the show called Sweet Home Show. Hi, this is my parcel here, Morba by Beach Tree, and I have ordered it few days back, so then I got my parcel today. I opened it, but once again I have to open it in front of you. ऐसा है इसका बैग, and this is amazing dress and I love this shirt. इसकी डिज़ाइनिंग करेंगे, डिटेलिंग करेंगे हम, वो भी मैं आपसे शेयर करूँगी. बट लेट मी ओपन इट, क्योंकि एक हाथ से मैं इसको ओपन नहीं कर सकती, तो पहले मुझे इसको ओपन कर लेने दें. अच्छा, मैंने ना कुछ दिन पहले भी सर्दियों की शॉपिंग की है, लेकिन मैंने सोचा था कि आपको वो ड्रेसेस में अनस्टिच दिखाऊंगी और फिर स्टिच दिखाऊंगी, लेकिन फिर मैंने वो जल्दी में श्रिंक कर दिए. श्रिंक करने के बाद फिर मैंने स्टिच करवा दिया. दे आर ऑलमोस्ट रेडी. फिर जब मैं पहनूंगी तो आपको दिखाऊंगी. एंड इट हैज़ अमेजिंग प्रिंट. आई जस्ट लव द कलर्स, द कॉम्बिनेशन, एवरीथिंग. I just love the color of this shirt and combination and overall look amazing. And pink and maroonish, my favorite color in winter. Light and dark का जो combination है ना, बड़ा प्यारा लगता है. So इसको फिर डिज़ाइनिंग करवाएंगे, स्टिच करके भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी. आप तो मेरे साथ ही हैं, ज़िंदगी में क्या चीज़ें हो रही हैं आप लोगों से मैं शेयर करती रहती हूँ. I'm going to share with you unboxing video and actually I unboxed it, but फिर भी मैंने आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर करना है, what I ordered and why I ordered and how I received within 2 days 3 days and whatever. I will share complete opinion of myself with you guys in this video. So any further delay, let's get into the videos. बातें तो साथ साथ होती रहेंगी. I got pretty nice stuff. Or I ordered before in summer t-shirts. I ordered from this same page For You Clothing. I will mention the link below my video. You can go and check description box. और अच्छा, इसमें मैंने शर्ट ऑर्डर की, 3 शर्ट्स ऑर्डर की थी, और उसमें से ये एक शर्ट है जो कि मैंने पहनी भी है अपनी वीडियोस में. आप लोग ये देख सकते हैं. लेट मी गो फॉर. Yes, this is pretty nice and it has nice fabric and it has nice color. You can see. I think this is actually a green color, but such a pretty green color. Literally, I'm not over exaggerating, but it's such a pretty color. And another we have this one black shirt. Let me show you. आप अपनी मर्ज़ी से कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन जो मुझे डिज़ाइंस पसंद आए थे वो ये थे. एंड आई लव ब्लैक शर्ट. मैंने अभी तक पहनी नहीं है. ग्रीन आई वॉर्ड इन, आई डोंट नो कहाँ पहनी थी, मुझे नहीं सही से याद, लेकिन मैंने कहीं पहनी है. हाँ, रेडियो पहनी. एनीवेज, नेक्स्ट ऑर्डर. इसके अलावा नेक्स्ट पार्सल जो मुझे रिसीव हुआ है वो लाइमलाइट से रिसीव हुआ है. वहाँ से मैंने एक शर्ट ऑर्डर की है और वो शर्ट आप लोग देख रहे हैं. दिस इज क्वाइट नाइस एंड इट हैज़ अमेजिंग कलर. लिटरली और मज़े का प्रिंट है और कलर भी मज़े के. देन ये ऑर्डर की थी, बड़ी जल्दी मुझे पार्सल मिल गया. लाइमलाइट का पार्सल ऑर्डर किया, विदिन 3 days आई गॉट इट. जबकि जो फॉर यू क्लॉथिंग है वहाँ पर गर्मियों में तो मुझे पार्सल जल्दी मिल गया था, लेकिन इस दफ़ा मुझे पार्सल 2 दफ़ा ऑर्डर करना पड़ा, लाइक बुक करना पड़ा, उसके बाद मुझे मिला. जल्दी नहीं आया था ऑर्डर. मुझे इस चीज़ की कंप्लेन रहेगी. एनीवेज, ये लाइमलाइट से कोई सूट है तो मैंने किसी के लिए मंगवाया है. इसके अलावा दराज से मैंने ऑर्डर किए हैं ये
कैमी सोल का पैक है, 3 कैमी सोल है इसके अंदर। इफ़ यू आर लुकिंग फॉर अ गुड कैमी सोल एंड इन रिजनेबल प्राइस, सो यू कैन गो एंड चेक आउट ऑन दराज। तो इसका भी अगर मुझे लिंक मिल गया तो मैं डाल दूँगी, क्योंकि आई विल चेक कि अगर लिंक मेरे पास अभी पड़ा हुआ है तो दैन डेफिनेटली आई विल मेंशन ऑल द लिंक्स बिलो, जो चीज़ें अवेलेबल हैं वेबसाइट्स पर अभी। बात हो रही है ऑनलाइन शॉपिंग की, एंड आई रियली रिकमेंड यू ऑनलाइन शॉपिंग ऑन रिकमेंडेड फ्रॉम वेल नोन ब्रांड। क्योंकि अगर आप आम किसी पेज से ऑर्डर करेंगे तो आपका पार्सल अच्छा आए कोई गारंटी नहीं, लेकिन अगर एक अच्छे ब्रांड से आप ऑर्डर करते हैं तो आपका पार्सल श्योरली बेस्ट और बेहतरीन होगा, जैसा आप पिक्चर में देखें। एनीवेज, ये जो ड्रेस मैंने पहन रखा है इट्स फ्रॉम बीच ट्री एंड दिस इज़ वन ऑफ मोस्ट फेवरेट ड्रेस ऑफ माइन दीज डेज, क्योंकि ऑब्वियसली मेरी कपड़ों के मामले में चॉइस बदलती रहती है। सो आई एम नॉट गोना लाई हियर कि ये हमेशा मेरा फेवरेट रहेगा। ड्रेस है, इसके बारे में बताती चलूँ कि कैसे मैंने इसे परचेज़ किया, क्या क्या चीज़ें इसके लिए ख़रीदी, फिर कैसे स्टिच करवाया, वो सारा प्रोसेस मैं यहाँ पे क्लिप्स डाल दूँगी, आप देख लीजिएगा कि कितना लंबा प्रोसेस होता है श्रिंक करना, उसके बाद उसकी चीज़ें मैचिंग लेके आना, फिर टेलर से एग्जैक्ट जो डिज़ाइन आपको पसंद है उस डिज़ाइन में बनवाना। इट्स प्रीटी हार्ड थिंग। कभी कभी मेरा दिल करता है कि मैं ना बस चुटकी बजाऊँ मेरे कपड़े बन जाए, लेकिन इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम। कभी कभी आपका दिल करता है फ़ौरन से आपकी चीज़ें बन जाए, बट ये नहीं हो सकता। लाइफ में हर चीज़ संभल के ठहर के ही पूरी होती है। एनीवेज, this was it's today videos. Catch me in my next video. Till then, take care of yourself. Allah Hafiz. Bye guys. Hi there guys, once again welcome back on my YouTube channel. मुझे कहते हैं RJ Kehkashan and you can catch me every Friday on FM 101 Radio Pakistan, or you can catch me. Hi there guys, Assalamu alaikum. This is your host, Kehkashan, RJ, DJ, whatever you want to call me. Yes, this is RJ Kehkashan and you can call me